ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده محمد عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته تبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العظيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محترم بزرگوں دوستو دنیا میں ہر انسان کو اللہ نے بے شمار نعمتوں سے نوازا ہے اور کوئی بھی انسان ایسا نہیں ہے جو اللہ کی نعمتوں سے اپنے آپ کو دور رکھ کر زندگی گزار سکے چاہے کوئی اللہ کو ماننے والا ہو تب اور خدا نہ خواستہ اگر کوئی اللہ کا انکار کرتا ہو تب بھی وہ اللہ ہی کی زمین پر رہ کر اللہ ہی کی پیدا کی ہوئی چیزیں استعمال کر کے اللہ کا دیا ہوا جسم استعمال کر کے زندگی گزارتا ہے تو دنیا میں ہر انسان اللہ کی نعمتوں کے سہارے زندگی گزار رہا ہے ان نعمتوں میں سے ایک نعمت صحت بھی ہے ان نعمتوں میں سے ایک نعمت مال بھی ہے ان نعمتوں میں سے ایک نعمت مکان بھی ہے ان نعمتوں میں سے ایک نعمت تعلیم بھی ہے اولاد بھی ہے عزت بھی ہے یہ ساری اللہ کی نعمتیں ہیں مگر ان تمام نعمتوں سے میں سب سے بڑی نعمت جو کسی انسان کو مل سکتی ہے وہ ہے اسلام کی نعمت اگر کسی انسان کو دولت بھی ہو عزت بھی ہو اولاد بھی ہو عالی شان مکان بھی ہو زندگی کے تمام فیسلٹیز مہیا ہوں مگر دین حق اگر اسے نہیں ملا ہے تو ٹھیک ہے اس دنیا میں وہ آرام اور خوشی کی زندگی گزارے گا مگر اس کے بعد آخر کی ساری زندگی اس کی تباہ ہو گئی اور گویا اس دنیا میں رہ کر بھی وہ اس اللہ کو مان کر زندگی نہیں گزار رہا ہے جس اللہ کی ساری کائنات ہے ایسی زندگی کو نمک حرامی کی زندگی کہتے ہیں کہ جس اللہ کی زمین پر ہم زندگی گزار رہے ہوں اس اللہ کو نہ مانیں جس اللہ کی پیدا کی ہوئی چیزیں استعمال کر کے ہم زندگی گزار رہے ہیں اس اللہ کا حکم نہ مانیں جس اللہ کا دیا ہوا جسم ہم استعمال کر رہے ہیں اس اللہ کا حکم نہ مانیں یہ تو نمک حرامی کی زندگی ہے جس کا نمک کھایا اسی کا انکار کیا جس کا نمک کھایا اسی کی بات نہیں مانی اس کو عام زبان میں نمک حرامی کی زندگی کہتے ہیں تو نعمتوں میں سے ساری نعمتیں ہیں مگر سب سے بڑی نعمت جو اس دنیا میں کسی انسان کو مل سکتی ہے وہ ہے اسلام کی نعمت جس کو دین حق مل گیا سب سے بڑی نعمت اسے ملی چاہے باقی تمام چیزیں اس کو نہ ہوں وہ غربت میں ہو وہ بیماریوں میں ہو وہ تندرستی میں ہو وہ بے اولاد ہو وہ بے گھر ہو وہ بے خاندان کے ہو ساری مصیبتیں ہوں پر اسلام کی دولت اگر اسے مل گئی ہے تو سب سے بڑی نعمت اسے مل گئی اور اگر ساری نعمتیں کسی کو ملی ہیں اور اسلام کی دولت اسے نہیں ملی ہیں وہ ناکام انسان ہے چاہے وہ سمجھتا رہے کہ میں بہت کامیاب ہوں وہ تو سمجھے گا کیونکہ اس کے پاس ساری چیزیں ہیں آج کے زمانے میں زندگی گزارنے کے لیے جتنی چیزیں اہم سمجھی جاتی ہیں ان میں کیا کیا ہیں کہ صاحب بہت اچھا کاروبار ہونا چاہیے بزنس ہونا چاہیے یا بہت اچھا جاب ہونا چاہیے روزگار کا اچھا ذریعہ ہونا چاہیے عزت ہونی چاہیے پیسہ ہونا چاہیے گاڑیاں ہونی چاہیے مکان ہونے چاہیے اولادیں ہونی چاہیے خوشیاں ہونی چاہیے دنیا بھر کے ٹور کرنے کے لیے پیسہ ہونا چاہیے یہ آج کی زندگی ہے یہ ساری عہدے ہونے یہ ساری چیزیں اگر کسی کو مل گئیں اور دین حق نہیں ملا یہ شخص ناکام ہے اور اگر کسی کو دین حق مل گیا اور باقی نعمتیں اسے نہ بھی ملی ہوں تو سب سے بڑی نعمت اس کو مل گئی قرآن میں اللہ تعالیٰ شانو فرماتے ہیں یمنون علیک ان اسلموا بہت سارے لوگ آپ پر احسان جتلا رہے ہیں کہ وہ مسلمان بن گئے آپ ان سے کہیے کسی کا مجھ پر کوئی احسان نہیں ہے تم اسلام تو مسلمان بن گئے اللہ کا تم پر احسان ہے کہ تم کو اسلام کی دولت عطا کر دی
बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि हमने आप पर एहसान किया, आपका इस्लाम आपका दीन हमने कबूल किया। यमुन्नून तुमसे मिन्नत हम उस, वो मिन्नत एहसान जता रहे हैं, आप पर हमारा एहसान है, हमने आपका दीन कबूल कर लिया। अल्लाह ताला फरमाते हैं किसी का कोई एहसान नहीं, हमारा एहसान है तुमको इस्लाम की दौलत मिल गई। इसीलिए कुरान करीम में भी और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम भी अपनी ज़ुबान में यानी हदीस में और कुरान करीम की आयत में भी अल्लाह ताला फरमाते हैं अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह। तमाम तारीफ़ें उस अल्लाह के लिए जिसने मुझे इस्लाम की दौलत इस्लाम की हिदायत अता कर दी, अगर अल्लाह अता ना करता तो हमको नहीं मिल सकती थी ये नियमत। यही वजह है कि ये इतनी बड़ी नियमत है कि जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी को ओहदा मिलने पर मुबारकबाद नहीं दी, किसी को दौलत मिलने पर मुबारकबाद नहीं दी हालांकि नियमतें हैं, किसी को औलाद मिलने पर मुबारकबाद नहीं दी हालांकि वो भी नियमत है, किसी की सेहत बहुत अच्छी हो ये नियमत है मगर अल्लाह के नबी ने उस पर मुबारकबाद नहीं दी। हाँ, जिस आदमी को अल्लाह ताला शान ने इस्लाम की दौलत अता कर दी उसको अल्लाह के नबी ने मुबारक किया। कहाँ है ये हदीस? उसका जवाब हदीस की किताबों में एक किताब का नाम है मिश्कात शरीफ, मिश्कातुल मसाबीह किताब का नाम है, उस किताब वो यहाँ भी मिलती है, उसका तर्जमा भी हुआ है, उर्दू में भी मिलती है, कश्मीरी ज़ुबान में तो खैर तर्जमा नहीं हुआ है, और वैसे हमारा कश्मीरियों का मिश्कात शरीफ के साथ एक ख़ास ताल्लुक़ भी है, और वो दिलचस्प ताल्लुक ये है कि यहाँ कश्मीर के एक बुज़ुर्ग मक्का मुकरमा गए थे और उसने जब पहली मर्तबा वहाँ मिश्कात शरीफ देखी, उस वक्त तक यहाँ कश्मीर में मिश्कात शरीफ की किताबें भी आई नहीं थी, तो जब उसने वहाँ पहली मर्तबा वो किताब किसी आदमी के पास देखी, ये वो ज़माना है कि जिस ज़माने में किताबें प्रिंट नहीं होती थी, अब जब उनके पास किताब पहुँची तो देखी उन्होंने तो बहुत खुश हो गए कि हदीसों का शानदार इंतखाब है। हदीस की जितनी बड़ी बड़ी किताबें हैं मिश्कात से ऊपर जो बड़ी बड़ी किताबें हैं उन किताबों में नाम सुना होगा आप हजरात ने भी, बड़ी बड़ी किताबें हैं बुखारी शरीफ, मुस्लिम शरीफ, अबू दाऊद, तिर्मिज़ी, सुनन दार कुतनी, बैहकी, सुनन इब्न माजा, मौताविया मालिक, मौताविया महमद, ये बड़ी बड़ी हदीस की किताबें हैं, उन तमाम किताबों को सामने रख करके उन्होंने मिश्कात शरीफ तैयार की है और कई हज़ार हदीसें उस किताब के अंदर हैं। बड़ी हदीस की किताबों में जब हदीस होती है तो उसमें पूरी सनद होती है, और मिश्कात शरीफ में जब हदीस आती है तो वो सनद नकल नहीं करते, वो सिर्फ सहाबी का नाम लिखते हैं उसका फिर हदीस नकल करते हैं। बस फ़र्ज़ करते हैं कोई हदीस हज़रत उमर इब्न ख़त्ताब ने बयान की है तो बस वो लिखेंगे उमर इब्न ख़त्ताब बयान करते हैं कि जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात इरशाद फरमाई। मैं इसकी मिसाल समझाता हूँ, अक्सर लोगों को याद होगी हदीस इन्नमल आमाल बिन्नियात, आमाल का दारोमदार नियत पर है, ये अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का इरशाद है, हदीस है ये। अब यही हदीस जब बुखारी शरीफ में आई तो वहाँ पूरी सनद आई, और वो सनद इस तरह से आई, इमाम बुखारी कहते हैं कि मुझे हदीस सुनाई मेरे उस्ताद हुमैदी ने, हुमैदी कहते हैं मुझे ये हदीस सुनाई मेरे उस्ताद सुफियान ने, सुफियान कहते हैं मुझे ये हदीस सुनाई मेरे उस्ताद यहया ने, यहया कहते हैं मुझे ये हदीस सुनाई मेरे उस्ताद मोहम्मद इब्न इब्राहिम ने, मोहम्मद इब्न इब्राहिम कहते हैं कि मुझे ये हदीस सुनाई मेरे उस्ताद अलकामा ने, अलकामा कहते हैं कि हमने मिंबर पर खड़े होकर उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को यह हदीस बयान करते हुए सुना कि जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है इन्नमल आमाल बिन्नियात। अब आई हदीस, ये सारी हदीस तक हम जब उसको अपने मदरसों में पढ़ते हैं तो हम जो कहते हैं क़ाल अल बुखारी हद्दसना हुवैदी, क़ाल हद्दसना सुफियान इब्न उयैना, क़ाल हद्दसना यहया इब्न सईद अल अंसारी, क़ाल हद्दसना मोहम्मद इब्न इब्राहिम तैमी, क़ाल हद्दसना अलकमा इब्न वक्कास अल्लैसी, क़ाल समित उमर इब्न खत्ताब अल मिंबर यकूल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नमल अमल बिन्नियात। इस तरह से हम हदीस की दुनिया में इस हदीस को पढ़ते हैं। यही हदीस जब मिश्कात शरीफ में आई तो वहाँ इसीलिए लिखा अन उमर इब्न खत्ताब अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काल इन्नमल अमल बिन्नियात। तो मिश्कात शरीफ जब वहाँ मक्का मुकर्रमा में हमारे कश्मीरी बुजुर्ग ने देखी
तो बहुत खुश हो गया कि बड़ी शानदार किताब है। उस आदमी से कहा ये किताब मुझे दे दो। उसने कहा नहीं साहब, ये किताब तो मैं नहीं दे सकता क्योंकि मेरे पास एक ही कॉपी है और ये भी अपने हाथ से लिखी हुई है, ये कहीं अवेलेबल प्रिंट नहीं हुई है किताब की, कहीं से मिल जाएगी। इसने कहा अच्छा पढ़ने के लिए दे दो। उसने कहा तुमको कितना वक्त लगेगा पढ़ने में? कहेगा दो चार दिन तो कम से कम लगेंगे ही। उन्होंने कहा ठीक है, दो चार दिन पढ़ने के लिए ले सकते हो, बाद में किताब मुझे वापस कर देना। चुनाचे उस शख्स ने वो किताब ले ली और दो चार दिन या हफ्ता भर में वो किताब पढ़ी, और जिस दिन किताब वापस की, वापस जाकर उनसे कहा मैंने ये सारी किताब भी पढ़ ली और सारी किताब जबानी भी याद कर ली। फिर जब ये कश्मीर वापस आया तो बाबा दाऊद मिश्काती ये आदमी जिसका मकबरा यहाँ करीब में है, बाबा दाऊद मिश्काती कोई और इंसान जिसने मिश्कात शरीफ पढ़ी और पढ़ने के साथ साथ उसको जबानी याद कर लिया, कैसा हाफजा रहा होगा। बहरहाल मिश्कात शरीफ के आखिर में हदीस है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, आखिरी पेश पर यह हदीस है, क्या फरमाया? तूबा लिमन रानी व आमना बी, खुशखबरी मुबारक उस इंसान को जिस इंसान ने मुझे देखा और फिर इस्लाम कबूल किया। मज़मून क्या चल रहा था? मैं अर्ज़ कर रहा था कि अल्लाह के नबी ने सेहत मिलने पर मुबारकबाद नहीं की, ओहदा मिलने पर, दौलत मिलने पर, औलाद मिलने पर, मकान बनने पर, ये सारी चीज़ें नेमतें हैं, ज़रूरत हैं इन तमाम चीज़ों की, मगर सबसे बड़ी मुबारकबाद आपने की किसी पर कि तुम्हें इस्लाम की दौलत मिल गई। फरमाया तूबा मुबारक, खुशखबरी। ये लफ्ज़ तूबा, ये लफ्ज़ तूबा वो लफ्ज़ है जो जन्नत में अल्लाह ताला शानो फरिश्तों की तरफ से जन्नत वालों को कहा जाएगा, सलामुन अलैकुम तिबतुम। तो तूबा का लफ्ज़ वही तिबतुम ही है, तूबा का लफ्ज़ वो लफ्ज़ है जिसमें अल्लाह ताला और फरिश्ते मुबारक करेंगे जन्नत वालों को। यही लफ्ज़ तूबा इस्तेमाल कर रहे हैं जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आम मुसलमान को मुबारकबाद देने के लिए। आपने फरमाया तूबा, खुशखबरी और मुबारक उस इंसान को जिस इंसान ने मुझे देखा, वह आमना बी और मुझ पर ईमान लाया। इसके बाद आगे फरमाया वतूबा सब मर्रात लिमन लम यरानी व आमना बी, और सात मरतबा मुबारक उस इंसान को जिस इंसान ने मुझे देखा नहीं होगा फिर भी मुझ पर ईमान ला चुका होगा। तो सात मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, हमें यकीन होना चाहिए और खुशी होनी चाहिए हम उस कैटागरी में ज़रूर शामिल हैं जिस कैटागरी वालों को अल्लाह के नबी ने सात मरतबा मुबारकबाद दी है। इसमें कुदरती तौर पर एक सवाल पैदा होगा, वो सवाल ये है कि सहाबे किराम को मुबारकबाद एक मरतबा और बाद वालों को मुबारकबाद सात मरतबा, ये क्या वजह? इसमें कोई सहाबे किराम का दर्जा बहुत ऊंचा है, बाद के तमाम मुसलमान और उन मुसलमानों के सारे तबके जिसमें अइमाए मुज्तहिदीन हैं, मुहद्दिसीन हैं, फुकहा हैं, औलियाए किराम हैं, मुजाहिदीन हैं, मुतकल्लिमीन हैं, सीरत निगार हैं, इबादत गुजार हैं, सारे तबकात मिलकर भी उस दर्जे को नहीं पहुंच सकते जिस दर्जे पर खड़ा है छोटे से छोटा सहाबी। ये अकीदा हम सबको होना चाहिए। तो सहाबे किराम को मुबारकबाद एक मरतबा और बाद वालों में जिसमें हम भी शामिल हैं हमको मुबारकबाद सात मरतबा, ऐसा क्यों? उसकी कोई वजह होगी, ये खामखा नहीं है, हमारा वो टॉपिक इस वक्त नहीं है। बहरहाल अल्लाह ने जिसको इस्लाम की दौलत अता फरमाई उस पर सबसे बड़ा एहसान हुआ, इस्लाम की दौलत मिल गई। लिहाजा अच्छी तरह से सुने, लिहाजा जिंदगी का मामूल बनाना चाहिए कि कभी ना कभी अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि या अल्लाह आपका बहुत बड़ा एहसान है कि आपने हमको इस्लाम की दौलत अता की। घर के अंदर कोई सफ़र नहीं करना पड़ा, कोई मुसीबत नहीं झेलनी पड़ी, एक दीन एक मजहब को छोड़कर दूसरे मजहब इस्तेमाल तक पहुँचने में जो मुश्किलात झेलनी पड़ती हैं, जो जुल्म सहना पड़ता है, जो घर छोड़ना पड़ता है, जो माली मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, उन तमाम इम्तिहानों से अल्लाह ने बचाया इसलिए कि घर के अंदर इस्लाम की दौलत थी। हर ज़माने में, सहाबा के ज़माने में भी, बल्कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के ज़माने में, सहाबा के ज़माने में और उससे लेकर आज तक जब भी कोई आदमी इस्लाम कबूल करता है तो बड़ी कुर्बानियाँ लगती हैं, बड़ी मुसीबतें झेलनी पड़ती हैं, बहुत कुछ छोड़ना पड़ता है, बहुत कुछ सहना पड़ता है, बहुत कुछ झेलना पड़ता है जिसका अंदाज़ा हम नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? इसलिए कि वो दौर हम पर गुजरा नहीं है, वो मुसीबत हम पर भी बीती नहीं है, इसलिए हम अंदाज़ा नहीं कर सकते हैं। हाँ, अगर अंदाज़ा कभी करना होगा तो किसी ऐसे आदमी से मिलें कि जिसने इस्लाम कबूल किया हो, फिर उसे पूछें तुम पर क्या क्या बीती है, तुम पर क्या क्या हालात आए हैं और कौन कौन सी मुसीबतें तुम्हें झेलनी पड़ी हैं। बहुत कम ऐसे लोग होते हैं जिनको इस्लाम की दौलत मिल गई और उसके बाद उनको कोई मुसीबत नहीं आई, बहुत कम ऐसा होता है। और कुरान में भी अल्लाह ताला ने इशारा कर दिया है
احسب الناس ان يقول آمنا وهم لا يفتنون, لوگوں نے کیا سمجھ رکھا ہے, بس وہ کہیں گے ہم ایمان قبول کر لے اور کوئی مصیبت نہیں آئے گی, میں آزماؤں گا, مصیبت ڈالوں گا, پریشانیاں آئیں گی, اس کے بعد تم کو ایمان کی دولت ملے گی. احسب الناس ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون, کیا لوگوں نے سمجھ رکھا ہے کہ ہم زبان سے کہیں گے اس بنے مسلمان پتی من پوش مال تراؤ نا, تم کو مصیبتیں آئیں گی, جھیلنا پڑے گا. اور ولقد فتن الذين من قبلهم وليعلمن الله الذين صدقوا وليعلم الكاذبين, میں ہر زمانے میں لوگوں کو آزماتا ہوں, مصیبتوں میں ڈالتا ہوں اور سخت ترین مصیبتوں کو جھیل کر کے پھر میں سمجھتا ہوں اب تم پکے مسلمان. تو اسلام قبول کرنے پر بڑی مصیبتیں جھیلنی پڑتی ہیں. کبھی کبھی مزاج بنانا چاہیے, ایسے لوگوں کو ڈھونڈنا چاہیے, پھر ان سے مل کر پوچھنا چاہیے تم اسلام کیسے قبول کیا, پھر کیا مشکلات آئی, پھر کیسے اپنے ماں باپ کو چھوڑنا پڑا, اپنے بیوی بچوں کو سے نکلنا پڑا, اپنا گھر چھوڑنا پڑا, آگے کیا پریشانیاں آئیں, قانونی پریشانیاں کیا آئیں, سماجی پریشانیاں کیا آئیں, بیوی بچوں کی طرف سے کیا کیا مصیبتیں آئیں. میں نے ایک دفعہ ایک آدمی کو دیکھا, وہ نماز وضو کر رہا تھا, وضو کرتے ہوئے میں نے اس کو دیکھا تو میں نے ان سے پوچھا کہ عمر, اس کا نام عمر تھا, میں نے کہا عمر یہ تمہارے ہاتھوں میں نشان کیسے ہیں, ہم دونوں ایک ہی جگہ وضو کر رہے تھے, اس نے جب کپڑا اوپر چڑھایا تو اس کے ہاتھوں میں نشانات تھے, میں نے کہا عمر یہ ہاتھ پہ نشان کیسے ہیں, اس نے کہا نماز کے بعد بتاؤں گا. نماز کے بعد وہ مجھ سے ملا اور آ کر کہہ رہا تھا کیا پوچھ رہے تھے آپ, میں نے کہا میں پوچھ رہا تھا تمہارے ہاتھوں پر یہ نشان کیسے ہیں, تو اس کے چہرے پر ہنسی آئی اور ہنسی آنے کے بعد پھر تعجب, ہنسی, حیرانگی, اور اس کے بعد اس نے بتایا میں نے آپ کو آج تک کبھی نہیں کہا ہے کہ میں اس میں کنورٹ ہوا ہوں, میں پہلے مسلمان نہیں تھا, میں کچھ اور تھا. اچھا, میں نے کہا اچھا تم تو اتنی دفعہ مجھ سے ملتے رہے آج تک تم نے کبھی نہیں بتایا, کہنے لگا ہاں میں نے ضرورت نہیں سمجھی آپ کو بتانے کی. تو میں نے کہا اچھا تم مسلمان ہوئے ہو, بہت اچھا, پھر کیا ہوا؟ اب وہ سنا رہا ہے, کہنے لگا جب میں مسلمان بنا تھا تو میرے گھر والے لوہا گرم کر کر کے مجھے لگاتے تھے اور پورے جسم میں میرے یہ نشان ہے. میں نے کہا افسوس عمر تم نے تو بڑی مصیبت جھیلی ہے, کہنے لگا یہ تو کچھ بھی نہیں, کاشش بنان دروت گرم کرے تو گفتے مجھ سے لوہا گرم کر کر کے اس کو لگایا تھا پورے جسم میں نشانات تھے. پھر میں نے کہا تم نے تو بہت مصیبت جھیلی ہے, کہنے لگا یہ کچھ بھی نہیں. پھر اس نے کہا کہنے لگا ایسا بھی ہوا کہ میرے گھر والے بیت الخلا سے لیٹرین سے گندگی اٹھاتے تھے اور میرے منہ میں بھرتے تھے اور اس کے بعد پھر منہ بند کر کے رکھتے تھے اور میرا ہاتھ پیچھے ستون کے ساتھ بندھا ہوا ہوتا تھا, دو دو ڈھائی ڈھائی گھنٹے تک وہ ناپاکی میرے منہ میں بند ہوتی تھی, میں اتار بھی نہیں سکتا تھا, نکال بھی نہیں سکتا تھا, اور یہ کئی سال تک میں نے یہ مصیبت جھیلی ہے. اس کے بعد پھر میں وہاں سے فرار ہو گیا جہاں یہ واقعہ ہوا تھا اور میں نے مشکل سے اپنا اسلام بچایا. اس وقت جس وقت یہ واقعہ بیان کر رہا تھا اس وقت وہ نالیوں سے پرانا پلاسٹک اٹھاتا تھا اور وہ جا کر بیچتا تھا اور اسے اپنا روزگار چلا رہا تھا اور خوش تھا. تو میرے بھائی اللہ نے ہم کو اسلام کی دولت عطا فرمائی ہے, بار بار شکر پڑھتے رہنا چاہیے تنہائیوں میں کہ یا اللہ آپ نے کتنا بڑا احسان ہم پر کیا, ایک مسلمان کے گھر میں ہمارا جنم ہوا, ہم مسلمان بن گئے, ہم کو کوئی مصیبت نہیں جھیلنی پڑی, کوئی ظلم نہیں سہنا پڑا, کسی کی مار نہیں کھانی پڑی, کہیں لیگل کی پریشانیاں نہیں جھیلنی پڑی. ایک دفعہ ایک مسلمان مجھے ملے تھے, نو مسلم, اس نو مسلم سے میں نے بہت مبارکبادی کی باتیں کہیں, اس کے بعد اس نے کہا جی کچھ بھی ہو میں تو آپ کے برابر ہو ہی نہیں سکتی. میں نے کہا نہیں, ہم سب مسلمان تمہارے برابر نہیں ہو سکتے کیونکہ تم نے اسلام قبول کیا تو مسلمان بن گئے اور مسلمان بننے کی وجہ سے تم گناہوں سے بالکل پاک معصوم. پھر بھی لڑکی تھی, وہ ایک نوجوان بچی ہے, اس نے اسلام قبول کیا اور میں نے کہا تم تو بالکل پاک صاف ہو اور جو ہی تم نے اسلام قبول کیا پچھلے سارے گناہ تمہارے معاف ہو چکے ہیں. اسلام یہدم من کان قبلہ, اصول یہ ہے کہ جب کوئی آدمی اسلام قبول کرتا ہے تو پچھلے سارے گناہ بالکل صاف اور یہ ایسا ہی معصوم اور پاک ہوتا ہے جیسے آج ہی ماں کے پیٹ سے آیا. اس سے وہاں سے جواب میں کہا جی میں تو آپ کے برابر ہو ہی نہیں سکتی. ہم نے کہا ہم سارے مسلمان تمہارے برابر نہیں ہو سکتے کیونکہ ہمارے نام اعمال میں نہ جانے کتنے گناہ ہوں گے. اس نے وہاں سے جواب میں کہا میں آپ کے برابر کیسے ہو سکتی ہوں, آپ نے مسلمان ماں کا دودھ پیا, میں نے تو نہیں پیا, آپ نے مسلمان ماں کے پیٹ میں 9 مہینے گزارے, میں نے تو نہیں گزارے. آپ فخر کے ساتھ کہہ سکتے ہو میرا باپ مسلمان ہے, میں تو نہیں کہہ سکتا. غرض یہ کہ اللہ نے یہ اسلام کی دولت ہمیں عطا فرمائی. اللہ کے نبی علیہ السلام نے 7 مرتبہ مبارکباد دی ہے ہم کو. حدیث سناتا ہوں میں, طوبی لمن رآنی وآمن بی,
खुशखबरी और मुबारक उस इंसान को जिस इंसान ने मुझे देखा और मुझ पर इस्लाम कबूल किया। इस कैटेगरी में हजरत सहाबे किराम की जमात आती है। और उसके बाद आपने फरमाया वतूबा सबा मर्रातिन लिमन लम यरानी व आमन बी, सात मरतबा मुबारक उस इंसान को जिस इंसान ने मुझे देखा नहीं है फिर भी मुझ पर ईमान ला चुका है। या अल्लाह हम उस तबके में शामिल हैं, हमने मोहम्मद रसूलुल्लाह को नहीं देखा लेकिन इस खुले आम मजमे आम के अंदर जुमे के दिन इस मजमे के अंदर इस जुमे की नमाज से पहले हम ऐलान करके कहते हैं हमारा नबी मोहम्मद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या अल्लाह हमने उनको नहीं देखा मगर इत्मीनान के साथ कहते हैं हमारा नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह। और या अल्लाह क़यामत के दिन आप इस गवाही को रिकॉर्ड में रख करके क़यामत के दिन खुद पेश कर दें कि मजमे आम के अंदर मेरे इन बंदों ने कहा था हमारा नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह। और जब हमने ये कहा तो नबी की सात मरतबा की मुबारकबादियों के हम हकदार यकीनन, क्योंकि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की जुबान से जो बात निकली वो गलत नहीं हो सकती। कैसे गलत हो सकती है? डॉक्टर अपनी फील्ड का माहिर है, वो जब कोई बात कहता है हमें यकीन है, करना भी चाहिए यकीन। इंजीनियर अपनी फील्ड का माहिर है, जब वो कोई बात कहता है तो हमें यकीन करना है क्योंकि कर वो उसका माहिर है। एक लायर एक वकील अपनी फील्ड का माहिर है, अपने फील्ड के बारे में जब कोई बात कहेगा हमें यकीन करना है क्योंकि वो का माहिर है। तो जब हम डॉक्टर की बात को, वकील की बात को, इंजीनियर की बात को, साइंटिस्ट की बात को मानते हैं तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये बात इरशाद फरमाई कि अल्लाह ताला शान मेरी सात मरतबा मुबारक उस इंसान के लिए और हम उस कैटेगरी में हैं कि हमने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा नहीं फिर भी हम मान रहे हैं हमारा नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह है, तो यकीनन हम उस कैटेगरी में शामिल हैं जिस कैटेगरी को अल्लाह के नबी ने सात मरतबा मुबारकबाद दी है। याद रखेंगे ये हदीस मिश्कात शरीफ के आखिरी पेज पर है और हदीस को बयान करने वाले सहाबी का नाम हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। ठीक, अब जब इस्लाम की दौलत अल्लाह ने हमको अता फरमाई और बगैर कुर्बानियों के अता फरमाई, बगैर मुसीबत झेले अता फरमाई, मुसलमान घर में हमारा जन्म हो गया, घर में पहले दिन से हम मुसलमान हैं, पहले दिन से हम मुसलमान हैं, अल्लाह अकबर, हमारा एक दिन कुफर में नहीं गुजरा, हमारा कोई एक दिन कुफर की हालत में नहीं गुजरा है। हमारे एक इल्मी बहस होती है कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला का दर्जा ऊंचा है या हजरत अली करम अल्लाह तआला वजह का दर्जा ऊंचा है। सारी उम्मत का फैसला है कि सबसे ऊंचा दर्जा हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला, ठीक है, इसमें कोई शक नहीं। इसलिए शाह हमदान रहमतुल्लाह तआला ने वो जो औराद लिखी थी उस औराद में भी लिखा था वबिल सिद्दीक वबिल फारूक वबिल ज़ुनूर वबिल मुर्तज़ा, तरतीब यही लगाई, तो सबसे ऊंचा दर्जा सिद्दीक अकबर का, ठीक है, लेकिन कुछ उम्मत के अकाबरीन की राय यह है कि नहीं हजरत अली का दर्जा ऊंचा है। उनसे जब पूछा जाता है हजरत क्यों आपकी राय यह बनती है कि हजरत अली का मकाम ज्यादा ऊंचा है बमुकाबले सिद्दीक अकबर के, फैसला तो यही है, फैसला तो यह है कि तमाम सहाबा में सबसे ऊंचा मकाम सिद्दीक अकबर का है, लेकिन इसके बावजूद कुछ हजरात की राय यह थी कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का दर्जा ऊंचा था, खलीफतुल मुस्लिमीन तो सिद्दीक अकबर ही हैं मगर दर्जा उनका ऊंचा था। जब उनसे पूछते थे क्यों तो जवाब अजीब बात कहते थे कि सिद्दीक अकबर की ज़िंदगी का बहुत सारा ज़माना कुफर की हालत में गुजरा है लेकिन हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का ज़माना कोई भी कुफर में नहीं गुजरा क्योंकि वह बचपन में मुसलमान हो गए थे। तो गोया इनकी बालिग होने की ज़िंदगी का बहुत सारा ज़माना कुफर की हालत में गुजरा और उमर हज़रत अली करम अल्लाह ताला वजह चूँकि नाबालिग थे और उन्हें इस्लाम कबूल किया था, बच्चे थे अभी, इसलिए उनके बालिग होने की सारी उम्र इस्लाम की हालत में गुजरी, लिहाजा उनका दर्जा ऊँचा है, मगर फैसला वो नहीं है, फैसला ये है कि सिद्दीक अकबर का मकाम ज़्यादा ऊँचा है। तो अल्लाह ने हम पर यह फजल फरमाया हमारी ज़िंदगी का एक दिन भी कुफर की हालत में नहीं गुजरा, अल्हम्दुलिल्लाह। हम कह सकते हैं या अल्लाह हमारी जुबान से बहुत गुनाह हुए होंगे, हमारे आंखों से भी बहुत गुनाह हुए होंगे, हमारे कानों से भी बहुत गुनाह हुए होंगे, हमने पेट में भी गुनाह की बातें होंगी, हराम दौलत खाई होगी, हमारे दिमाग में भी गुनाह की बात हो सकती है, हमारे दिल में भी गुनाह की बात हो सकती है, हमारे हाथों में भी, मगर एक गुनाह तो हमने नहीं किया, एक गुनाह ऐसा है जो हमने नहीं किया। नाज और फख्र तो नहीं कर सकते हैं, शुक्र ज़रूर करते हैं, वो ये कि ये पेशा नहीं ए अल्लाह आपके अलावा किसी के सामने हमने नहीं चुकाया। ये पेशा नहीं आपके अलावा किसी के सामने नहीं चुकाया। आँख से गलत देखा होगा,
कान से गलत सुना होगा, जुबान से गलत बोला होगा, पाँव गलत रास्ते की तरफ चले होंगे, खाने में पीने में गलतियाँ की होंगी, हाथ से भी गलतियाँ हुई होंगी, पाँव गलत रास्ते की तरफ चले होंगे, दिमाग से गलत बातें ज़रूर सोची होंगी, दिल में बुरे ख्याल आए होंगे, मगर या अल्लाह ये पेशानी तो आपके अलावा किसी के सामने नहीं झुकाई, इस पर हम फख्र नहीं करते हैं, शुक्र करते हैं, कम से कम आपके अलावा तो हम किसी को अपना अल्लाह नहीं मानते। मेरे भाई, जब अल्लाह ने इस्लाम की दौलत हमें अता फरमाई, अब हमारी जिम्मेदारी है, हमारी जिम्मेदारी है कि हम समझें इस्लाम क्या है, और दूसरी जिम्मेदारी है कि हम ये देखें हम इस्लाम पर चल भी रहे हैं या नहीं। मेरे भाई, उम्मत में बेशुमार हजरात गुजरे हैं जिन्होंने इस्लाम को डिफाइन करने के तरह तरह के अंदाज इख्तियार किए। मसलन एक बुजुर्ग ने यह फरमाया कि इस्लाम 5 चीजों का नाम है। अकायद सही होने चाहिए, इबादत मुकम्मल होनी चाहिए, अखलाक सही होना चाहिए, फैमिली लाइफ दुरुस्त होनी चाहिए, और कमाई और रोजगार का सिस्टम सही होना चाहिए। अकायद भी सही हो, इबादत मुकम्मल हो, अखलाक सही हो, घरेलू जिंदगी भी सही हो, और कमाई का जो जरिया आपके पास है, कमाई का जो सोर्स आपके पास है, चाहे वो मुलाजमत हो, चाहे वो बिजनेस हो, चाहे वो मजदूरी हो, चाहे वो सनअत हो, सनअत मतलब इंडस्ट्री हो, चीज बनाकर बेचना, चीज बनाकर बेचना इसको कहते हैं इंडस्ट्री। तो एक आदमी रिश्ते बनाकर बेचता है, एक आदमी रोटियां बना करके बेचता है, एक आदमी शॉल बना करके बेचता है, एक आदमी कालीन बना करके बेच रहा है, एक आदमी खाना बनाकर बेचता है, कोई बेकरी की चीजें बनाकर बेचता है, कोई लकड़ी के सामान बनाकर बेचता है, कोई फर्श बना करके बेचता है, कोई फर्नीचर बनाकर बेचता है, इसको इंडस्ट्री कहते हैं, इंडस्ट्री। तो हमारा सोर्स ऑफ इनकम, कमाई का जो जरिया जो भी है, चाहे वो बिजनेस हो, चाहे वो मुलाजमत हो, चाहे वो मजदूरी हो, चाहे वो इंडस्ट्री हो, चीज़ बनाकर बेचना हो, जो भी आपका कमाई का जरिया है, वो हलाल पाक और सही होना चाहिए। जब ये 5 चीज़ें होंगी तो हमारा इस्लाम मुकम्मल होगा। एक ताबीर तो ये है, अकायद, इबादत, मामलात, माशरत और अखलाक, 5 चीज़ें। ये 5 चीज़ें दुरुस्त हो जानी चाहिए, इसका नाम है इस्लाम। सिर्फ अकायद का नाम नहीं, सिर्फ इबादत का नाम नहीं, सिर्फ अखलाक का नाम नहीं, सिर्फ मामलात का नाम नहीं। एक आदमी बहुत अच्छा कारोबार कर रहा है, न किसी को धोखा देता है, न फ्रॉड बिजनेस करता है, न मिलावट का करता है, न कस्टमर को धोखा देता है, न डुप्लीकेट माल बेचता है, न खराब माल बेचता है, बिल्कुल सही बिजनेस कर रहा है, लेकिन एक नमाज भी नहीं पढ़ता, तो क्या कहा जाएगा? कमाई का जरिया बहुत अच्छा है, तिजारत का सिस्टम बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा रवैया इसका है, लेकिन इधर से दूसरा एक चैप्टर आपका बिल्कुल डार्क चैप्टर है, यानी आप इबादत बिल्कुल नहीं कर रहे। और एक इंसान है जो इबादत पूरी तरह करता है, जहाँ नमाज भी पढ़ता है, रोज़ा भी रखता है, सदकात भी करता है, तिलावत भी करता है, तस्बीहात भी पढ़ता है, औरात और वज़ाइफ़ भी पढ़ता है, मगर अखलाक बहुत ख़राब है, रवैया बहुत ज़्यादा बुरा है, अपने बीवी बच्चों के साथ उसका रवैया ठीक नहीं है, या मसलन उसके कमाई का सोर्स जो है वो सही नहीं है, वो किसी दफ्तर में है रिश्वत खाता है, तो कहा जाएगा इबादत का चैप्टर बहुत अच्छा है, मगर कमाई का सोर्स आपका हराम का है, वो चैप्टर आपका डार्क चैप्टर है। ये 5 चैप्टर मुकम्मल होने चाहिए तो बनेगा आदमी का इस्लाम मुकम्मल। एक चैप्टर होगा तो इस्लाम नामुकम्मल, इनकम्प्लीट। 2 चैप्टर होंगे तब भी, 5 चैप्टर मुकम्मल होने चाहिए, तब कहा जाएगा अब आप मुकम्मल मुसलमान बन गए। एक ताबीर तो है, ये ताबीर हजरत मौलाना अशरफ थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाई, जो मैंने सुनाई। दूसरे एक बुजुर्ग ने ताबीर की है, उन्होंने कहा नहीं ये तो बहुत लंबा है, मैं शॉर्ट हम करते हैं। शॉर्ट करते हुए कहते हैं कि इस्लाम नाम है 2 चीज़ों का सिर्फ, खालिक के साथ अपने मामला ठीक करो और मखलूक के साथ अपने मामला ठीक करो। अब जब खालिक के साथ अपने मामला ठीक करेंगे तो अल्लाह ताला फरमाएंगे, देखो मेरे बारे में तुम्हारा अकीदा ये होना चाहिए, मेरे नबियों के बारे में तुम्हारा अकीदा ये होना चाहिए, मेरी भेजी हुई किताब कुरान के बारे में तुम्हारा अकीदा ये होना चाहिए, मरने के बाद मैं तुमको जिंदा करूँगा तुम्हारा अकीदा ये होना चाहिए, और जो मैंने करने को कहा है इबादत वो तुम्हें करना होगा, और जो चीज़ें मैंने हराम कर दी उनसे तुम्हें बचना होगा। यह है खालिक के साथ अपना मामला सही करना। और मखलूक के साथ अपना मामला सही करने का मतलब माँ बाप के साथ, बीवी बच्चों के साथ, रिश्तेदारों के साथ, दोस्तों के साथ, पड़ोसियों के साथ, कस्टमरों के साथ अगर दुकानदार हो, डीलरों के साथ अगर डीलिंग करते हो, आम लोगों के साथ अगर आप दफ्तर में हो, जिनके साथ आपको जो भी वास्ता पड़ रहा है, मखलूक के साथ आपका रवैया सही होना चाहिए। खालिक और मखलूक दोनों के साथ आपके रवैये सही हैं, इस्लाम यही। इस्लाम एक तरफ से सिखाता है अल्लाह के साथ जिसने कायनात बनाई उसके साथ तुम्हारा मामला सही हो, और मामला सही करने के लिए तुम्हें इस्लाम सीखना पड़ेगा, और मखलूक के साथ तुम्हारा मामला सही हो, और मखलूक के साथ मामला सही करने के लिए फिर इस्लाम पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि मखलूक किस मखलूक के साथ क्या करना है,
घर में मां भी है, घर में बीवी भी है, मां के साथ कैसे चलना है, बीवी के साथ कैसे चलना है, इस्लाम सीखना पड़ेगा। हम बिजनेस कर रहे हैं, बिजनेस करने में इस तरह बिजनेस करेंगे बहुत पैसा कमाएंगे, और इस तरह से बिजनेस करेंगे बहुत कम पैसा कमाएंगे, पर जिस तरह से ज्यादा पैसा कमा रहे हैं इस्लाम से पूछना होगा ये ठीक है या नहीं। हम लॉटरी के जरिए बहुत पैसा कमा सकते हैं, हम इंश्योरेंस कंपनियों के जरिए बहुत सारा पैसा कमा सकते हैं, हम फ्रॉड बिजनेस करके बहुत सारा पैसा कमा सकते हैं, कोई आदमी मॉडलिंग करके बहुत पैसा कमा सकता है, कोई आदमी नाच गानों के जरिए से पैसा बहुत कमा सकता है, इजाजत होगी या नहीं इस्लाम से पूछना होगा। खालिक के साथ अपने मामला ठीक करना और मखलूक के साथ अपने मामला ठीक करना, यह है इस्लाम की दूसरी तारीफ। एक तीसरी तारीफ है, बस उसी को मैं इस वक्त देता हूं कि इस्लाम नाम है तीन चीजों का। नंबर एक, अकीदे सही होने चाहिए। नंबर दो, जिन बातों के करने का अल्लाह और अल्लाह के नबी ने हुक्म दिया है वो सारे काम करने हैं। नंबर तीन, जिन बातों से अल्लाह और अल्लाह के नबी ने मना किया है उनसे बचना है। कुछ चीजें माननी है, कुछ चीजें करनी है, कुछ चीजों से बचना है। तीन चैप्टर हो गए, मानना, करना और बचना। मानना, अल्लाह एक, सारी कायनात का खालिक व मालिक वही, वो जो चाहता है सो करता है, उस पर किसी का ऑर्डर नहीं चलता, वो जिस तरह से चाहता है निजाम चलाता है, वो जिस इंसान को जब चाहेगा जो चाहेगा सो कर सकता है, उसको कोई रोक नहीं सकता है, वो जब चाहेगा जिस वक्त चाहेगा जिस तरह चाहेगा जिसको चाहेगा जो करना चाहेगा कर सकता है, इसको कोई रोक नहीं सकता है, और ये सारा अल्लाह ने अपना तारुफ खुद कराया। सारी कायनात उसी ने बनाई, सारी कायनात वही चला रहा है, इस कायनात में पत्ता भी नहीं हिल सकता उसके मनशे और उसके इल्म के बगैर। इस कायनात में कोई चीज़ नहीं है जो उसके इल्म से छुपी हुई हो, वो ना थकता है ना झुकता है ना भूखा है ना प्यास लगती है, ना उसको किसी का डर है, ना किसी के सामने घबराता है, ना उससे किसी को मशवरा करना है, ना किसी की हेल्प की ज़रूरत है, नहीं, एक अल्लाह। तो अल्लाह के बारे में अकीदा ये, वो वहदहू ला शरीक है, अपनी ज़ात के एतबार से भी अकेला, अपनी सिफात के एतबार से भी अकेला, उसकी जिंदगी दायमी जिंदगी, ना उसके कोई इब्तिदा है ना कोई इंतहा है, उसका इल्म लामहदूद इल्म है, उसके इल्म की कोई हद नहीं है, उसका वो देखता भी है, वो सुनता भी है, वो जानता भी है, वो करता भी है, वो सब कुछ, वो अलीम भी है, वो खबीर भी है, वो बसीर भी है, वो कादिर भी है और कदीर भी है। ये अल्लाह के बारे में हमारा अकीदा है। दुनिया में वो नजर आने वाला नहीं है, देखे बगैर उसको मानना है। दुनिया में वो नजर आने वाला नहीं, देखे बगैर उसको मानना है, ऐसे जैसे इंसान अपनी रूह को मानता है देखे बगैर। दुनिया में किसी इंसान ने अपनी रूह नहीं देखी, हर इंसान को यकीन है कि मेरे अंदर रूह है, और रूह निकल जाती है, कोई नहीं देखता मेरी रूह निकल गई, फिर भी मानता है मेरी रूह निकल, राव रूह ये मोद तो कहते हैं रूह निकल गई, क्या सब ऊंचा जिंदा है दबना ऊंचू जिंदा है क्या से दबन रूह, तो रूह निकलते हुए देखी नहीं, हम मानते हैं रूह निकल गई, रूह अंदर मौजूद है, नजर नहीं आते, फिर भी मेमोरी सिस्टम किसी ने देखा नहीं, सबको मालूम है मेरे अंदर मेमोरी सिस्टम है। जैसे ये बेशुमार चीजें हम मानते हैं देखे बगैर, ऐसी इस कायनात में अल्लाह है और इस दुनिया में नजर आने वाला नहीं है, नजर आने वाला नहीं है, यह कोई ऐब की चीज नहीं, दुनिया में बेशुमार चीजें ऐसी हैं जो नजर नहीं आती। एक दफा एक साहब ने मुझे कहा था, हम उस खुदा को क्यों मानेंगे जिसको हमने देखा ही नहीं, इस क्या मानो सो जिसना तो जाहिल सवाल। मैंने कहा ये जाहिलों का सवाल है, नावाकिफ लोगों का सवाल है, ये सवाल ही गलत है। मैंने कहा हवा है कि जी हाँ है, आपने देखी है कि अगर नहीं देखी, तो हवा तो हर जगह मौजूद है, देखी किसी ने भी नहीं, आज तक किसी ने भी नहीं देखी, दफा फील करते हैं हवा है, हम जिंदा हैं, इसका मतलब ऑक्सीजन है, कमरे में ऑक्सीजन बंद खत्म हो जाए और कार्बन डाइऑक्साइड मर जाएंगे। साइंसदानों ने कहा हवा की किन गैसेस, गैस के अंदर ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, कार्बन मोनोऑक्साइड है और क्या क्या है, ये सब साइंसदानों ने कहा, हमने भी मान लिया, देखा किसी ने भी नहीं, सिर्फ फील करने की चीज़ है। तो हम अल्लाह के बारे में अकीदा, अल्लाह के नबियों के बारे में अकीदा, तमाम नबी अल्लाह के बंदे, वह इंसान गुनाहों से पाक, गुनाहों से मासूम, उन पर वही आती थी, हर नबी अपने अपने ज़माने में नबी था, और कयामत तक के लिए नबी सिर्फ एक है, वह मोहम्मद रसूलुल्लाह। हर ज़माने का नबी हर ज़माने तक महदूद था, बस उनकी नबूवत उसी दौर तक थी, नबी रहे वह हमेशा के लिए, मगर उनकी नबूवत उसी कौम के लिए, उसी ज़माने के लिए और हमेशा के लिए, तमाम इंसानों के लिए नबी सिर्फ एक है, मोहम्मद रसूलुल्लाह। हर नबी नबी है, खातिमुन नबीयीन सिर्फ एक,
ہے محمد رسول اللہ, ہر نبی نبی ہے, سید الانبیاء والمرسلین محمد رسول اللہ, یقین عقیدہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے, قرآن اللہ کی کتاب ہے, مرنے کے بعد زندہ ہونا ہے, اللہ نے فرشتے بنائے ہیں, فرشتے کچھ اعمال لکھتے ہیں, کچھ بارش اتارتے ہیں, کچھ روزی پیدا کرتے ہیں, جن کاموں پر اللہ نے فرشتوں کو لگا رکھا ہے وہ سب اپنا کام اپنی ڈیوٹی انجام دے رہے ہیں, وہ فرشتے نہ کھاتے ہیں نہ پیتے ہیں نہ سوتے ہیں نہ تھکتے ہیں, وہ نورانی مخلوق ہے اور اللہ کی پیدا. ان تمام باتوں کو ہم نے مانا, ابھی کیا کچھ نہیں, اس میں اور مزید ڈیٹیل بھی ہے, وہ ڈیٹیل ہم اس وقت بیان نہیں کر سکتے. چیپٹر نمبر ہے اسلام کیا ہے, کچھ چیزوں کو ماننا, اس کی کون کون سی چیز کو ماننا ہے, جواب یہ چند چیزیں, اسی کو ہم کہتے ہیں آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالیٰ والبعث بعد الموت. یہ ہم اعلان کرتے ہیں ہمارا عقیدہ کیا ہے, ہم کن چیزوں کو مانتے ہیں, تبھی مانا. اس کے بعد اگلا چیپٹر شروع ہوگا کیا کتاب, اب اس اللہ سے ہم پوچھیں گے یا اللہ ہم نے آپ کو اپنا اللہ مانا اور محمد رسول اللہ کو اپنا نبی مانا, آپ بھی بتا دیں, آپ کے نبی بھی ہمیں بتائے گا ہمیں کیا کرنا ہے. تو اللہ اور اللہ کے نبی دونوں فرمائیں گے ہر مسلمان پر نماز فرض ہے, ہر مسلمان پر روزہ فرض ہے, ہر مالدار مسلمان پر زکات دینا لازم ہے, ہر مالدار مسلمان کو حج کرنا لازم ہے, قرآن اللہ کی کتاب ہے, اس کو پڑھنا بھی ضروری, اس کی تلاوت بھی ضروری, اس کو سمجھنا بھی ضروری, اس پر عمل کرنا بھی ضروری. یہ اللہ بھی فرما رہے ہیں, اللہ کے نبی بھی فرما رہے ہیں, کرنے والے کام یہ ٹھیک ہے بہت اچھا یا اللہ, یہ سارے کرنے والے کام ان کا تعلق آپ کی ذات کے ساتھ ہے, اور فرمائیے نمبر. اور اگلا چیپٹر دیکھو کہ تمہیں اپنے ماں باپ کی خدمت کرنی ہوگی, تمہیں اپنے رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرنا ہوگا, تم اپنے پڑوسیوں کے ساتھ اچھا رویہ برتو گے, تم اپنی اولاد کی صحیح تربیت کرو گے, کرنے والے کام بتائے جا رہے ہیں, ماں باپ کی خدمت, بی بچوں کے ساتھ حسن سلوک, پڑوسوں کے ساتھ اچھا رویہ, اور اس کے بعد جن کے ساتھ تمہارا لیزان ہے, جن کے ساتھ تمہارا اٹھنا بیٹھنا ہے, دکاندار کسٹمروں کے ساتھ, دفتر کا ملازم عوام کے ساتھ, علاقے کا سربراہ عوام کے ساتھ, ڈسٹرکٹ کا سربراہ عوام کے ساتھ, جن کے ساتھ تمہارا, ان کے ساتھ تمہارا رویہ صحیح ہونا چاہیے, نہ ظلم کا رویہ ہو, نہ زیادتی کا رویہ ہو, نہ ستانے کا رویہ, اپنا رویہ مخلوق کے ساتھ کے صحیح رکھو. یہ سارے کام اللہ نے اور اللہ کے نبی نے ہم پر لازم کیے. اور اس کے بعد پھر چوتھا چپٹر, تیسرا چپٹر آئے گا, وہ تیسرا چپٹر کیا ہے کہ یا اللہ ہم نے چونکہ آپ کو اپنا اللہ مانا ہے اور آپ کے نبی محمد رسول اپنا نبی مانا ہے, ہم آپ کے بندے ہیں اور آپ کے نبی کی امتی ہیں, ہمیں فرمائیں ہمیں کون سی چیزوں سے بچنا ہے, کون سی چیزیں آپ کو ناراض کرتی ہیں, کن چیزوں کو آپ نے بیان کر دیا, یا یہیں سے ہمیں پوچھنا ہے, ہم پوچھیں یا نہ پوچھیں اللہ تعالیٰ وہیں سے بیان کرتے ہیں. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں اپنے نبی سے, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں حضور سے, کل آپ فرما دیں, تو فرمائیو تعالو اے لوگو, ایو اے لوگو آؤ, اتلو میں تمہارے سامنے تلاوت کروں گا, میں تم کو پڑھ کر سناؤں گا, ما حرم ربکم علیکم, تمہارے رب نے تمہارے کون کون سی چیز حرام کر دی ہے, تعالو اتلو ما حرم ربکم علیکم. اس میں پہلی چیز جو اللہ نے حرام کی ہے وہ شرک ہے, شرک حرام, ماں باپ کی نافرمانی حرام, دوسرے کا مال ہڑپ کرنا حرام, زناکاری حرام, شراب خوری حرام, ڈرگس ناجائز, رشوت حرام, سود حرام, چوری حرام, غلط تعلقات جوڑنا حرام, حراموں کی پوری لسٹ ہے. بالکل اسی طرح سے جس طرح سے ایک بیمار کسی ڈاکٹر کے پاس گیا اور ڈاکٹر سے کہتا ہے ڈاکٹر صاحب آپ تو میں ایک تو میرا چیک اپ ٹھیک طرح سے کریں اور مجھے پتہ چل جانا چاہیے مجھے کیا بیماری ہے, اس کے بعد مجھے بتائیں دوائی مجھے کیا, مجھے ٹریٹمنٹ بتا دیں اور میڈیسن بتا دیں مجھے کون سی دوائی جہاں کھانی ہے, پرہیز بھی بتا دیجیے. اب ڈاکٹر اس کو کہے گا یہ چیزیں تمہیں کھانی ہیں اور ان چیزوں سے تمہیں پرہیز کرنا ہے, دوائی کھانی اس کے ترتیب بھی بتائے گا ڈاکٹر, یہ صبح کو اور شام کو, یہ کھانے سے پہلے, یہ کھانے کے بعد, اتنے گھنٹے کے بعد کیپسول کھانے ہیں, یہ سرپ ہے, اور ساتھ میں بتایا کہ ان چیزوں سے پرہیز کرنا ہے. فرض کیجئے خدا نہ خواستہ کسی انسان کو لگتا ہے بیمار ہو گیا لیکن سمجھ بھی نہیں آتا کیا بیمار ہے, اس کو ہلکا ہلکا بخار, بدن ٹوٹا ہوا, کمزوری تیزی کے ساتھ آ رہی ہے, کھانسی بھی لگتی ہے اور کھانسی میں بلغم بھی آ رہا ہے اور اس طرح کی علامتیں, ڈاکٹر نے جو ہی ڈاکٹر نے دیکھا تو اسے کہا نمبر ایک تمہیں ایڈمٹ ہونا ہے, کہنے لگا جناب میں ایڈمیشن لیتا ہوں, ہو گیا ایڈمٹ. ایڈمٹ ہونے کے بعد اب ڈاکٹر نے کہا ڈائیگنوزنگ سے پتا چلا خدا نخواستہ تم کو ٹی بی کی بیماری ہے, انا للہ ولا الیہ راجعون, ٹھیک
अब डॉक्टर कहता है ये तुम्हें दवाई खानी है, और देखो एक दिन भी बीच में छूटने नहीं चाहिए। वो टीबी के डॉक्टर क्या कहते हैं, ये दवाई आपको लेनी है। एक जमाने में कहा करते थे एक साल तक दवाई खानी है, एक जमाने में कहा करते थे 9 महीने तक, आजकल नहीं मालूम है आजकल कितने दिनों की खिलाते हैं दवाई, 3 महीने की या 9 महीने के साथ में कहते हैं डॉक्टर, एक दिन बीच में कटना नहीं चाहिए। अगर एक दिन गैप हो गया तो नए सिरे से कोर्स करना पड़ेगा। तो आप उसको दवाइयाँ बताइए, आपको दवाई खानी है और कुछ चीज़ों को आपको अवॉइड करना है। गर्द गुबार जहाँ होगा वहाँ दूर रहना, थूकना हर जगह नहीं, तुम्हारे थूक की वजह से दूसरे को इन्फेक्शन हो सकता है। इसी तरह से तुम खुली हुई फिजा के अंदर वक्त गुजारो। और चंद चीज़ों को बैन कर देते हैं जिनमें से बड़ी सख्ती के साथ मैंने सुना है डॉक्टर कहते हैं कि मियाँ बीवी आपस में दूर रहें, तो फिलहाल अपने प्राइवेट ताल्लुकात कायम नहीं करेंगे अगर टीबी की बीमारी हो गई। डॉक्टर ने इलाज भी बताया और परहेज भी बताया, बस ठीक इसी तरह से अल्लाह ताला शानो और अल्लाह के नबी ईमान वालों को बता रहे हैं ये तुम्हें करना है, इन चीज़ों से तुम्हें बचना है। तो हम में से हर शख्स पर फ़र्ज है कि नंबर एक बार बार शुक्र पढ़ें अल्लाह ने हमको इस्लाम की दौलत अता फरमाई अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। और कभी तन्हाइयों में बल्कि माहौल बनाए पहले, वो माहौल बनाने का मतलब क्या है, रात को अंधेरा करें कमरे में, फिर 2-4 रकात नमाज पढ़ें और 2-4 रकात नमाज पढ़ करके अब चीज़ देखें इस वक्त किसी को पता नहीं मैं क्या कर रहा हूँ, मेरे माँ बाप मेरे बीवी बच्चों को भी पता नहीं मैं क्या कर रहा हूँ, और तन्हाई में बैठ कर कहेंगे या अल्लाह मेरी ये हालत तो किसी को पता नहीं है, मैं आपके सामने इस वक्त खड़ा हूँ, मैं आपके सामने आपको सजदा करता हूँ और मैं आपके सामने झुक रहा हूँ, मैं आपको अपना अल्लाह मानता हूँ, मैं आपको मुखातब बना करके कहता हूँ सुभान रब्बी अल अज़ीम, मैं आपको गवाह बना कर कहता हूँ मैं गवाही दे रहा हूँ आप मेरे अल्लाह हैं। और उसके बाद कहिए या अल्लाह आपने बहुत एहसान मुझ पर किया है, मुझे मुसलमान बनाया, मुसलमान के घर में मुझे पैदा किया। और वहाँ जो शुक्र पढ़ेंगे और शुक्र पढ़ते पढ़ते अगर आँखों में आंसू आ गए, कोशिश करें आंखों में आंसू आ जाए, बार बार जब करेंगे तो हो जाएगा। और जो ही आंखों में आंसू आ गए आप समझ जाएं आपने एक बहुत बड़ी डिग्री ले ली। वो कौन सी डिग्री, फरमाया जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बुखारी शरीफ में हदीस है, 7 आदमी कयामत के दिन अर्श के साए के नीचे होंगे, उन 7 आदमियों में से एक वो इंसान भी होगा जो अकेलेपन में तन्हाई में अल्लाह की मेहरबानियों को अल्लाह के एहसानों को अल्लाह की नियमतों को सोचते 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 उसकी आंखों में आंसू आ गए। रजुलुन दकरल्लाह खालियन फफाजत आईनाहु, वो इंसान जिसने तन्हाई में बैठकर सोचा अल्लाह ने मुझे मुसलमान बनाया, अगर मुझे मुसलमान घर में पैदा न किया होता बुका जैसा तेरी मैं कहाँ होता, न जाने कहाँ होता, ठीक मैं बेदीन होता, मैं शराबी हो सकता था, मैं काफिर होता, मैं बुतों को सजदे करने वाला होता, मैं कीड़े मकोड़ों को खुदा बनाने वाला होता, मैं गाय को खुदा मानने वालों में से हो सकता था, अल्लाह ने मुझे उससे बचाया और मैं किसको, सिर्फ एक अल्लाह को मानता हूँ, यह आपका एहसान है मुझ पर। इसको सोचते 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 आंखों में आंसू आ गए तो बस उस कैटेगरी में दाखिल होने की उम्मीद है। 7 आदमी कयामत के दिन अर्श के साए के नीचे होंगे, उसमें वो इंसान भी ज़कर अल्लाह खालियन, जिसने अल्लाह को तन्हाई में सोचा याद किया, सोचता रहा अल्लाह ने मेरे साथ क्या क्या किया, क्या क्या मेहरबानियाँ की, फफावत आईना हो, उसकी आंखों में से आंसू निकल गया। ये कोशिश करें तो शुक्र पढ़ने का नंबर एक। नंबर दो, अपने अकायद सही करें। हम अल्लाह की ज़ात के बारे में क्या अकीदा रखते हैं वह अकीदा सही हो जाना चाहिए, हम नबियों के बारे में क्या अकीदा रखते हैं वह अकीदा सही होना चाहिए, हम आखिरी नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह के बारे में क्या अकीदा रखते हैं वह सही होना चाहिए, कुरान अल्लाह की किताब है इसके बारे में हमारा अकीदा क्या होना चाहिए। अच्छी तरह से किसी आलिम से मिलकर कहेंगे कुरान मुझे क्या अकीदा चुता होने से हमें, और मरने के बाद जिंदा होने के बारे में हमें क्या अकीदा रखना है, मरने के बाद की सारी तफसीलात, मौत यकीनी, मरने के बाद कब्र में जिंदा हो, कब्र में पहुंचना है, वहाँ अजाब कब्र भी होगा, सवाब भी होगा, नियामत भी हो सकती है, पकड़ भी हो सकती है, फिर क़यामत जब कायम हो जाएगी सारी कायनात इंसान सारे वहाँ मौजूद होंगे, फिर हिसाब किताब होगा 50,000 दिन का एक दिन, और उसमें हिसाब किताब होगा सारे आमाल तोले जाएंगे, और उसमें भी जन्नत का फैसला होगा जहन्नम का फैसला होगा, जन्नती जन्नत में जाएंगे, जहन्नम वाले जहन्नम में जाएंगे, जो जहन्नम में जाएंगे उसमें कुछ ईमान वाले होंगे, एक वक्त आएगा उनके ईमान वालों को वहां से निकाला जाएगा, उसके बाद फिर जो अल्लाह को न मानने वाले काफिर थे वो सारी जिंदगी हमेशा के लिए जहन्नम में जाएंगे, ये है अकीदा साहब। और कयामत के दिन अल्लाह के नबी सिफारिश करेंगे, बहुत सारों को सिफारिश के जरिए से भी माफी मिल जाएगी, क्योंकि मोहम्मद रसूलुल्लाह शफीउल मुज़निबीन भी है। ठीक, ये सारे हमने अकीदे ठीक मान लिए, मरने के बाद के बारे में, फरिश्तों के बारे में, कुरान के, ये सारे हमने मान ली, ये बातें मान ली, इसके बाद फिर अगला चैप्टर आएगा हमें क्या क्या काम करने हैं, तो फौरन लिस्ट बनाएं, ये काम मुझे मेरे अल्लाह ने मेरे नबी ने मुझ पर लाजिम किए हैं, इनमें से जो काम मैं कर रहा हूँ शुक्र, और जो काम मैं नहीं कर रहा हूँ कोताही हो रही है उस कोताही को दूर करना है।
अगर मैं सुस्ती कर रहा हूँ, कोताही कर रहा हूँ, देखिए अच्छी तरह से समझें, एक है बेनमाजी होना, एक है नमाज गुजार होना मगर नमाज का छूट जाना। बेनमाजी होने का मतलब होता है फ्री बैठे हैं फिर भी नहीं पढ़ रहे हैं, घर में बैठे हुए टीवी देख रहे हैं घंटों तक, रात के 11 बजे तक टीवी देखते रहेंगे, ईशा की नमाज नहीं पढ़ेंगे, ये बेनमाजी होने की अलामत है। दुकान पे नहीं है, घर पे बैठे हुए फिर भी नमाज नहीं पढ़ रहे, ये बेनमाजी होने की अलामत है। और एक नमाजी है मगर नमाज छूट गई, क्यों छूट गई, सुबह को आंख नहीं खुली, बीमार हो गए, सफर में थे, बिजी हो गए, याद ही नहीं रहा, किसी न किसी वजह से नमाज छूट गई और अफसोस हो गया। नमाजी को नमाजें छूट सकती हैं, बेनमाजी वो इंसान है कि जो जानबूझकर अमदन कसदन नमाज नहीं पढ़ता है। हम अपने आप को देखें, हम बेनमाजियों में तो नहीं हैं, अगर बेनमाजी हैं तो हमने अपने आप को नमाजी बनाना। और याद रखें, ये नमाज कोई इंसान थोड़ा, ये तो अल्लाह लाजिम कर रहा है, अल्लाह के नबी ने लाजिम की है, और हर नबी पर नमाज लाजिम थी, कोई नबी नमाज से खाली नहीं है, हर नबी पर नमाज लाजिम थी, नमाज में अल्लाह के सामने झुकना होता है। तो जो चीज़ें करने की है उनको याद रखना है और साथ में लिस्ट रखने अपने पास, ये चीज़ें मेरे अल्लाह ने और मेरे नबी ने हराम की हैं, मुझे उनसे बचना है। शिर्क, माँ बाप की नाफरमानी, माँ बाप को सताना, माँ बाप को दुख पहुँचाना, माँ बाप के साथ, मुझे आज ही सुबह लड़के ने फ़ोन किया, उसने कहा जी हमारा बाप शराब पीता है, तो मुझे माँ इजाज़त है मैं शाम को उसको मारूंगा, क्योंकि रोज़ शराब पी करके आता है तो घर में हमारी माँ को मारता है। तो मैंने कहा हरगिज़ नहीं, वो जुर्म कर रहा है लेकिन तुमको मारने की इजाज़त नहीं, तुमको तौहीन करने की इजाज़त है, तुम्हारा दोबारा बाप है वो, तो मैं कैसे खालस करो बर्शाजिश, मैंने कहा हर तुम्हें हक नहीं है इसका, ये कदम उठाने का। तो माँ बाप के साथ हुस्न सुलूक करना है। जितनी चीज़ें हराम है, शराब, ड्रग्स, रिश्वत, सूद, बिजनेस के अंदर फ्रॉड चीज़ों का बिजनेस करना, डुप्लीकेट चीज़ें बेचना, कस्टमर को धोखा देना, किसी का पैसा हड़प करना, किसी को वादे खिलाफी करना, वादे पर वो कमर्स करना और उसके बाद वादे पर पैसा अदा न करना, अखलाकी तौर पर जो चीज़ें हराम हैं उनसे भी बचना है, माली एतबार से जो चीज़ें हराम हैं उनसे बचना, खाने पीने के एतबार से जो चीज़ें हराम हैं उनसे बचना, और जो बचा हुआ है उसमें ख़ास तौर पर जो नौजवानी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं उनकी उनकी ज़िंदगी में जो हराम होता है वह है गलत ताल्लुकात, लड़कियों के साथ, नामहरमों के साथ, चाहे वो क्लासों में हों, चाहे वो जॉब करते हुए दफ्तरों में हों, चाहे जहां भी हों, ये गलत ताल्लुक है जो आज के नौजवान पर बहुत बड़ी वबा मुसीबत तारी हो गई है, उससे अपने आप को बचाना है, हराम चीज़ों से बचाना। इस्लाम नाम है तीन चीज़ों का, कुछ चीज़ों को मानना, कुछ चीज़ों को करना और कुछ चीज़ों से बचना। जब ये तीनों चीज़ें हो जाएंगी तो आदमी मुकम्मल मुसलमान बनेगा। और अल्लाह फरमा रहे हैं या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलू फिस्सिल्म काफ़ा, ऐ ईमान वालों पूरे पूरे मुसलमान बनना, पार्ट टाइम मुसलमान, एक चैप्टर में मुसलमान बाकी चैप्टर गायब, ऐसा मत करना, पूरे पूरे मुसलमान बनना। नाच गाना हराम कर देगा उससे बचो, शराब हराम किया गया उससे बचो, फजूल खर्ची हराम है उससे बचो, ड्रग्स हराम है उससे बचो, गलत ताल्लुकात हराम है उससे बचो, माँ बाप की नाफरमान, जितनी चीज़ें हराम है उनसे बचो। तो हराम चीज़ों से बचना, फर्ज चीज़ों को अंजाम देना और जो बातें मानने की उनको, जब ये मुकम्मल इस्लाम होगा तो हम अपने आप के बारे में कह सकेंगे या अल्लाह हम मुकम्मल मुसलमान होंगे। उस मुकम्मल इस्लाम पर दुनिया और आखिरत की कामयाबी के फैसले होते हैं। अल्लाह जल्ला शानू हमको अच्छा और मुकम्मल मुसलमान बनना नसीब करे, और इस्लाम हमें जहाँ जहाँ जो कोताहियाँ हों वो कोताहियाँ अल्लाह ताला दूर फरमाए और हमारी कमियाँ दूर फरमाए, और हमारे अंदर ये एहसास पैदा हो जाए कि हम अपनी कमियों को दूर करें और जो खूबियाँ हमें अपने अंदर पैदा करनी हैं वो खूबियाँ अल्लाह ताला हमारे अंदर पैदा फरमाए। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन या रहमतिक या अरहमर राहिमीन। थोड़ी देर के लिए दुआ करें, मुख्तसर सी दुआ। अलहम्दुलिल्लाह।